नमस्कार दोस्तों, माई सेल्फ डॉक्टर धर्मेंद्र तिवारी फ्रॉम मुंबई। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसे टॉपिक पे बात करना चाहते हैं जो कि आज एक समस्या H3N2 नामक वायरस से है। जो H3N2 नामक वायरस हमारे इंडिया में बहुत सारे लोगों को इफेक्ट कर रहा है। आज हम उसी के ऊपर बात करेंगे। पहले तो हम ये जानते हैं कि H3N2 वायरस है क्या। सबसे पहले हम आपको ये बताना चाहते हैं कि H3N2 जो वायरस है ये एक इन्फ्लुएंजा वायरस है। इसके पहले भी लोगों को सर्दी, खांसी, जुकाम पकड़ता था, बट ये जो वायरस है उसी लक्षण को लेकर के एक नया रूप पकड़ रहा है जिसको H3N2 नाम दिया गया है। वायरस तो बहुत सारे हैं, कुछ वायरस के नाम पता है, कुछ के नहीं पता है, बट इसका नाम जो दिया गया है H3N2, तो इसमें कुछ घबराने वाली बात नहीं है। ये कोई बहुत आक्रामक नहीं है। इसको आसानी से आप अपने लाइफस्टाइल को मैनेज करके इस बीमारी से बच सकते हैं। आज हम आपको ये बताना चाहते हैं कि इसमें क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, कैसे आप इस बीमारी को मैनेज कर सकते हैं। दोस्तों देखिए, आयुर्वेद का मेन सिद्धांत है स्वस्थस्य स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमनम च। इट मीन्स स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की रक्षा करना ही आयुर्वेद का परम सिद्धांत है। स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की रक्षा करना और रोगियों की सेवा करना, रोगियों के रोगों को दूर करना, यही आयुर्वेद का मेन सिद्धांत है। आज हम इसी सिद्धांत पे काम कर रहे हैं और इसी सिद्धांत पे काम करते हुए हमने इस चैनल का निर्माण किया है। हमारा जो ये चैनल है आयुष हेल्थ एकेडमी, आज इस चैनल पे हम आपको हेल्थ के रिलेटेड ही टॉपिक देते हैं, हेल्थ और एजुकेशन के रिलेटेड ही आपको बताते हैं। आज हमारी ये जो ज़रूरत है, हमारी जो नीड है, हम क्या खा रहे हैं, क्या नहीं खा रहे हैं। सबसे पहले तो आप जो खाना खाते हैं वो तैलीय नहीं होना चाहिए, ऑयली नहीं होना चाहिए, स्पाइसी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा गरिष्ठ नहीं होना चाहिए, यानी सुपाच्य खाना, सुपाच्य भोजन खाना है, इजी टू डाइजेस्ट। उसके साथ में आपको ये ध्यान देना है कि हाइजीन मेंटेन करना है। आप जब भी खाना खाएंगे उसके पहले आपको साबुन से हाथ धोना है। उसके पहले डॉक्टर नेचर का साबुन नीम सुरक्षा, उससे आप हाथ धोइए। हाथ धो करके आप अपने शरीर को, अपने हाथों को पहले स्वच्छ करिए, हाइजीन मेंटेन करिए, उसके बाद ही खाना खाइए। खाना जब भी खाते हैं तो आप उसमें ध्यान रखिए कि ज़्यादा तेल और मसाले ना हो, क्योंकि ज़्यादा तेल और मसाले खाने से शरीर का डाइजेशन पावर डिस्टर्ब होता है। शरीर का डाइजेशन पावर जब डिस्टर्ब होता है तो आपकी इम्यूनिटी पावर वीक होती है, और इम्यूनिटी पावर जब वीक होती है तो आपको तरह तरह के वायरस अटैक करते हैं। आपके ऊपर तरह तरह के वायरस अटैक करते हैं, आपको बीमार करते हैं। आप जो है कि हमेशा बीमार पड़े रहते हैं, आपको कोई दवाई काम नहीं करती है। तो सबसे पहले आयुर्वेद के हिसाब से आपको सुपाच्य भोजन करना है और आपको डाइजेशन आपका क्लियर होना चाहिए, यानी जो भी खाना खा रहे हैं वो इजीली डाइजेस्ट हो जाना चाहिए। डाइजेस्ट होने के बाद ही आपके शरीर में जो प्रसाद भाग है उसी से आपको रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा और शुक्र का निर्माण होता है। और यही शुक्र जो है ये शरीर का ओज प्रतिकारक क्षमता बढ़ाने का काम करता है। यानी इसी शुक्र की वजह से आपके शरीर की इम्यूनिटी पावर डेवलप होती है। तो हम ये कहना चाहते हैं कि अपने शुक्र की रक्षा करिए, अपने सीमेन की रक्षा करिए, अपने सीमेन को सेव करिए। उसी सीमेन में, उसी शुक्र में आपका ओज, आपके शरीर की इम्यूनिटी पावर छुपी हुई है। अब हम ये आपसे बताना चाहते हैं कि खान पान, जो उचित खान पान और उचित जीवन शैली है, ये अपना करके आप 80% बीमारियों को आप दूर रख सकते हैं। जो लाइफस्टाइल संबंधित बीमारियां हैं उनको आप दूर रख सकते हैं। आज हम आपको ये बताना चाहते हैं
कि श्वसन संबंधित जो बीमारियां हैं, जैसे आपको नज़ला हो गया, जुकाम हो गया, आपको दम लगना हो गया, खांसी आ रही है, बलगम गिर रहा है, आपको जो है कि गले में खराश है, आप रात को सो नहीं पा रहे हैं, आपको हिचकी आ रही है, ये सारी समस्याएं जो हैं कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में वायरस से जुड़ी हुई रहती हैं। कोई ना कोई वायरस, H3N2 वायरस हो गया, इन्फ्लुएंजा वायरस हो गया या कोविड हो गया, कहीं ना कहीं ये आपको इफेक्ट करती हैं। तो इनसे बचने के लिए आज हम आपको त्रिशूल दे रहे हैं। जैसे भगवान शंकर का त्रिशूल होता है, उसी तरह से हमारे आयुर्वेद का एक त्रिशूल है जो हम आपको दे रहे हैं, जो इन राक्षसों को मार भगाएगी, जो आपके शरीर में समय समय पे सर्दी, जुकाम, खांसी, नज़ला ये सब जो आते रहते हैं, इनको दूर भगाएगी। और ये दूर भगाने का काम ये त्रिशूल करेंगे। त्रिशूल मैंने इसलिए नाम दिया है क्योंकि रोगों का समूल नाश करने की शक्ति इसमें है। रोगों का समूल नाश, और कौन से रोगों का? खास करके श्वसन संबंधित रोगों का। श्वसन संबंधित रोगों का नाश करने के लिए इन तीनों प्रोडक्ट में बहुत ही अच्छा चमत्कारी गुण छुपा हुआ है, जो मैं आपको आज बताने वाला हूँ। उसमें सबसे पहला जो नाम है वो पंच तुलसी ड्रॉप। जी हाँ, हमारे डॉक्टर नेचर का पंच तुलसी ड्रॉप जो आता है, ये इतना इफेक्टिव है दोस्तों कि हमारे शरीर के जितने भी वायरस हैं, सभी वायरसों से अकेले अटैक कर सकता है। बस आपको लेने की विधि मालूम होनी चाहिए और आपको नियमित तौर पे इसको लेना है। ये लेने से आपके श्वसन संबंधित रोगों पे जितने भी प्रकार की तकलीफें हैं, 99% तकलीफों को ये कम करने का मादा रखता है। मैं आपको जो सिद्धांत पे मैं बता रहा हूँ, ये सिद्धांत हमारा स्वस्थस्य स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमनम च, यानी आपके हेल्दी पर्सन्स को भी लेना है, और यदि आप बीमार पड़ गए हैं, आपको सर्दी खांसी आ रही है, तो भी लेना है। तो यदि आप बीमार नहीं हैं तो भी लेना है, टू प्रिवेंट द हेल्थ, यानी प्रिवेंशन इज बेटर देन क्यूर। आपको बीमारी लगने से पहले ये चीज़ें लेना है। पंच तुलसी ड्रॉप जो कि बहुत ही अच्छे पैकिंग में आता है और बहुत ही अच्छी दवाई है, जो आप ले सकते हैं। इसके अंदर जो दवाई है, ड्रॉप है, वो ड्रॉप को आप 1 लीटर पानी में 8 से 10 बूंद पानी डालना है, और 8 से 10 बूंद पानी डाल के उसको दिन में 3 बार 4 बार पीना है। ये ऐसे ड्रॉप आता है, इसको 1 लीटर सादा पानी में, जो कि उबाल के ठंडा किया हुआ होना चाहिए, उसमें 10 से 12 बूंद पानी डाल दीजिए और उसको दिन में 3 बार 4 बार आप पीजिए। इससे आपको नज़ला, जुकाम, सर्दी, खांसी, ये सारी चीज़ें आपको छुएंगी नहीं, आपके पास आएंगी भी नहीं। ये एक अकेला औषधि ऐसा है आयुर्वेद में, पंच तुलसी। इसमें 5 तरह की तुलसी हैं, राम, श्याम, वन, कृष्ण, ये सारी चीज़ें, सारी तुलसियाँ जो हैं, एक से एक इनकी क्वालिटी हैं, इनके पास एक एक से गुण हैं। ये सारे गुण इस तुलसी में, पंच तुलसी में है। इसको आप रोज डेली रूटीन में लेना चालू करिए, और आप देखिए आपको 15 दिन के अंदर इसका रिजल्ट आ जाएगा। ये एक ऐसा कुछ आपके पास आएगा जो कि आपको ये ओरिजिनल पैक है, आपको मेरे पास भी मिल जाएगा। आप मार्केट में अवेलेबल होगा तो आप ले सकते हैं, नहीं होगा तो आप मुझे कॉल करके मंगा सकते हैं। हम आपको ये तुलसी आपके घर तक कुरियर कर देंगे। अब हम आपको दूसरा प्रोडक्ट जो बताने जा रहे हैं, त्रिशूल का दूसरा प्रोडक्ट है जिनसेंग विथ आंवला। जिनसेंग विथ आंवला, जी हाँ दोस्तों, आंवला जैसा कि आप जानते हैं विटामिन सी का रिच सोर्स है, यानी आंवला के अंदर विटामिन सी बहुत प्रचुर मात्रा में मिलता है। आंवला, उसके साथ में इसमें डाला गया है विटामिन, उसके साथ में डाला गया है जिनसेंग, एलोवेरा। ये सारी चीज़ें जो है आपके इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाती हैं और आपके शरीर को डिटॉक्सिफाई करती है। ये जो टैबलेट है, ये कोई साधारण टैबलेट नहीं है। ये आज के डेट में इसको आप मान के चलिए कि आपके शरीर की रक्षा करने के लिए टैबलेट बनाया गया है।
हमारे डॉक्टर नेचर के कंपनी से ये प्रोडक्ट निकल करके आपके हाथों में अगर आ रहा है तो इसको आप लेना ना भूलिए। इसको रोज एक एक गोली सुबह शाम सादे पानी से लेना है, एक गोली सुबह एक गोली शाम को। ये गोली लेने के बाद आपके शरीर में 15 दिन के अंदर एनर्जी लेवल आपका हाई हो जाएगा, आपका इम्यूनिटी पावर डेवलप हो जाएगा, आपका पाचन क्रिया भी व्यवस्थित हो जाएगा और आपकी जो सातों धातुएं हैं उनको नरिश करने का काम भी करता है, क्योंकि इसमें अश्वगंधा है। अश्वगंधा एक प्रकार का बल्य है, यानी आपके कोशिकाओं को भी पावर देता है, यानी ये बूस्टअप करता है। तो इसको आप एक गोली सुबह और एक गोली शाम को लेना ना भूलिए। रोज आप इसको लेना है। जैसे ही आप इसको लेना चालू करते हैं आपको 15 दिनों में इसका चमत्कारिक परिणाम आपके सामने आना चालू हो जाता है। ये इसमें अश्वगंधा जो है ये आपके शुक्र को भी सपोर्ट करता है, आपके शुक्र को, आपके सीमेन को, जो एनालिसिस में सीमेन जिसको कम होता है वो सीमेन को भी ये बढ़ाता है। और एलोवेरा के साथ साथ जो और भी इसमें औषधियाँ डाली गई हैं, जैसे इसके अंदर जिनसेंग है। जिनसेंग भी एक इम्यूनिटी बूस्टअप है, पावर को बूस्ट करता है, आपके शरीर की स्टेमिना को बढ़ाता है, आपके शरीर की कोशिकाओं का पोषण करता है, आपको भूख लगता है, आपकी नींद जो है, नींद जिसको स्लीपलेसनेस की बीमारी है वो मेंटेन करता है। यानी बहुत सारी चीज़ें इसमें हैं जो कि आपकी शरीर की इम्यूनिटी के साथ साथ और भी तकलीफ़ों को ये बैलेंस करता है। ये इम्यूनिटी बूस्टर तो है ही, उसके साथ में आपकी सप्त धातुओं को पोषण प्रदान करता है, आपके शरीर को पोषण प्रदान करता है, आपके बाल को, आपके नख को, आपके स्किन को ग्लो देता है, आपके स्किन में ग्लो आता है। जी हाँ दोस्तों, ये आप एक गोली सुबह और एक गोली शाम को लेना स्टार्ट कर दीजिए, फिर आप देखिएगा इस दवाई का कितना चमत्कारिक परिणाम आता है। अब हमारा तीसरा जो प्रोडक्ट है त्रिशूल का, जो कि श्वसन संबंधित बीमारी का मैंने नाम दिया हुआ है। त्रिशूल में ये तीसरा प्रोडक्ट है वासा अमृत सिरप। जी हाँ दोस्तों, वासा अमृत सिरप है। वासा अमृत सिरप, इसमें बहुत सारी औषधियाँ मिलाई गई हैं। वासा अमृत सिरप जो है खास करके खांसी, सर्दी, नज़ला, जुकाम के ऊपर काम करती है। इसमें तुलसी है, मुलेठी है, कंटकारी है, यष्टि मधु है, हाँ, सुंठ है, इतनी सारी इसमें लाजवाब औषधियाँ हैं। सब मिला करके इसको बनाया गया है कि ये चीज़ें जल्दी आपको एक जगह पे सभी चीज़ें नहीं मिलती हैं। यदि आपको मिलती भी हैं तो वो उचित मात्रा में नहीं रहती हैं, जिसका कि परिणाम हमारे शरीर पे उचित नहीं मिलता है। तो जी हाँ दोस्तों, ये तीसरा प्रोडक्ट है वासा अमृत सिरप। वासा अमृत सिरप भी इतना अच्छा काम करता है श्वसन संबंधित बीमारियों में। 20-20 ml आपको 3 टाइम लेना है, सुबह, दोपहर, शाम। 12 साल के ऊपर यदि हैं तो 20-20 ml, 12 साल के नीचे 5 साल तक हैं तो 10-10 ml, और 5 साल से नीचे यदि कोई बच्चा है तो 5-5 ml। आप इसको दिन में 3 बार दे सकते हैं। ये इतनी अच्छी दवा है कि कितनी भी सूखी खांसी हो, गीली खांसी हो, दम लगता हो, नज़ला हो, जुकाम हो, आपको जितनी भी श्वसन संबंधित बीमारियां हैं सभी के ऊपर ये काम करता है। तो आज हमारे इस बास्केट में त्रिशूल नाम की जो औषधियां हैं, इस हमारे छोटे से बास्केट में, आयुर्वेदिक बास्केट में 3 औषधियां हैं जिनका हमने आपको डिटेल जानकारी दिया है। तो आज हम आपसे उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी आपके उपयोग में आएंगी और आप ये तीनों प्रोडक्ट्स यदि आप श्वसन संबंधित बीमारियों से पीड़ित हैं तो भी ले सकते हैं, और यदि नहीं भी हैं तो भी अपने स्वास्थ्य की रक्षा के लिए आप ये प्रोडक्ट अपने घर पे मंगा सकते हैं। अपने घर पे मंगा के ये प्रोडक्ट यूज कर सकते हैं, और जितना अच्छा आपको अपने शरीर को मेंटेन रख पाएंगे उतनी अच्छी आपकी ज़िंदगी चलेगी। यही आज माता रानी की कृपा से आज महाराष्ट्र में गुड़ी पाड़वा है, कर्नाटका में युगादि है, नॉर्थ इंडिया में चैत्र नवरात्रि है। हम सभी लोगों के लिए और सभी लोगों के इस त्यौहार के लिए हम माता रानी से यही मांगते हैं, यही कामना करते हैं कि सभी की का स्वास्थ्य अच्छा हो, सभी लोग अपने परिवार में खुशहाल रहें और अपने आने वाले दिनों में
जो भी उनकी इच्छा है वो ज़रूर पूरा करें, यही माता रानी से हमारी इच्छा है। हम एक बार फिर आप सभी लोगों का धन्यवाद करते हैं कि आप लोगों ने हमारे इस चैनल पे इतना सहयोग दिया है, आपने हमारे चैनल को इतना सपोर्ट किया है। आज हमें और एक बात बहुत बताते हुए खुशी हो रही है कि आज ही के दिन हमारा ये चैनल मोनेटाइज हो गया है, जिसके लिए आप सभी लोगों का दिल से मैं शुक्रगुजार हूं और दिल से मैं धन्यवाद अदा करना चाहता हूं, क्योंकि यदि आप लोगों ने इतना प्यार नहीं दिया होता तो हमारा यह चैनल मोनेटाइज इतनी जल्दी नहीं होता। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों का एक बार फिर से प्यार भरा नमस्कार। आप सभी लोगों को माता रानी खुश रखे, यही हम आशा करते हैं।